ये है बीपीएल का एसी और ये है बीकेएल आदमी। क्योंकि हेल्पर साहब को जब आउटडोर धोने के लिए दिया तो इनमें ऐसा कॉन्फिडेंस आया कि इन्होंने इंडोर धोने की डिमांड कर ली, जिसके बाद बड़ा दिल रखकर और क्या ही गलत होगा सोचकर इंडोर की जिम्मेदारी भी हमने इनके हाथों सौंप दी। लेकिन कॉइल से ज्यादा पीसीबी पर गंदगी को देखकर इनको तरस आ गया और इन्होंने सर्विस जो है वो पीसीबी के ऊपर से ही शुरू कर दी। लेकिन फिर इनके बड़प्पन को रोककर जब पीसीबी सुखाने भेजा तो इन्हें फिर से तरस आ गया और उड़ते हुए पानी के नीचे ये पीसीबी को रखाए। लेकिन फिर सारे मामले को अपने हाथ में लेते हुए हमने हेल्पर की ऐसी कुटाई की कि ये हेल्पर अगले जन्म तक सर्विस की बिल्कुल भी नहीं सोचेंगे।